हाँ, या स्विट्ज़रलैंड। खूबसूरती देखनी है तो नीलम वैली, कश्मीर आइए, पाकिस्तान आइए। यहाँ से इंडिया का कश्मीर नजर आता है प्रॉपर। पूरा बहुत ही पूरा नज़र आएगा आप आगे देखना, इंडिया का फ्लैग नज़र आएगा अभी आपको प्रॉपर। हाँ, लगा हुआ इतना बड़ा वो एक व्यू, वो पॉइंट है, एक सारे वहाँ खड़े होकर वो किसी वीडियो बनाते हैं हम। हाँ बॉर्डर आ जाता है। हाँ हाँ, बोल रहे हैं। वही है। शारदा वेलकम टू शारदा सिविलाइजेशन। इधर भी एक पानी का चश्मा जो है नज़र आ रहा है। खतरनाक मोड़ है। लगता है भाई आर्मी का एरिया आने वाला है। क्या? लगता है कि आर्मी का एरिया आने वाला है कोई आगे। अच्छा भाई, स्ट्रीट उतराई, ब्रेकों का कमाल। ब्रेक को अपने पूरे कंट्रोल में रखने की ज़रूरत है। हम पियो पियो, मैं तुम्हें खोल के देने लगा। पूरा पूरा पहाड़ जो है वो स्लाइड होके नीचे आया हुआ है। Slow, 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 slow. गोल्डन पहाड़। इसी पॉइंट आ गया ये इस बात। ये रास्ता रुको ज़रा। LOC, लाइन ऑफ कंट्रोल पॉइंट। देखना यहाँ से, वो देखो इंडिया का फ्लैग सामने भी लगा हुआ है। देखना एक मिनट यहाँ से, वो वहाँ पर फैमिलीज खड़ी नमाज चलती है, वहाँ से नज़र आता है। दरिया के दूसरी जानिब इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर। ये इंडियन फ्लैग भी आप देख सकते हैं।
इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर। 5 मिनट रुकना है यहाँ पे आके। ये दरियाए नीलम, जिसके इस तरफ पाकिस्तान का कश्मीर है और उधर इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर। ओह वो जो रोड है वो इंडिया की है। ये पाकिस्तान का फ्लैग आपको नज़र आ रहा है। मैंने वैसे इसी तरह जाते हुए देखा, वैसे तक खड़े हो गए नहीं कभी देखने। हाँ ये दरमियान में पुल है, इधर पाकिस्तान का कश्मीर और उधर इंडिया का कश्मीर, और पुल पे रास्ता भी बंद है। ये इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर है। ठंडा हो गई